ডেলিভারি কর্মী প্রসেনজি সরকার মৃত্যুকাণ্ডে অবশেষে গ্রেফতার করা হলো মূল অভিযুক্তদের মুখ্যমন্ত্রী ডাক্তার মানিক সাহার নির্দেশের পরে গ্রেফতারিতে তৎপরতা নেয় পুলিশ আসামি শ্রীভূমি জেলার রেলস্টেশন এলাকা থেকে মঙ্গলবার গভীর রাতে গ্রেফতার করা হয়েছে ঘটনার মূল তিন অভিযুক্তকে গ্রেফতারের পর অভিযুক্তদের প্রথমে চোরাইবাড়ি থানায় আনা হলেও ঘটনাকে কেন্দ্র করে জনরোষ ও উত্তেজনা বৃদ্ধি পায় নিরাপত্তার স্বার্থে তাদের সরাসরি

संगीता भट्टाचार्य जी सुष्मिता भट्टाचार्य जी ये एफ नेम ए पी इसके अलावा सौरभ भट्टाचार्य जी इसको नॉर्थ त्रिपुरा पुलिस ने आज अर्ली मॉर्निंग करीमगंज डिस्ट्रिक्ट आसाम से अरेस्ट किया है तो आ, हमें ये बताते हुए बहुत वो हो रहा है कि हमने जो प्रसन्जित सरकार केस है इनके जो मेन एक्यूज है एफ आई नेम एपी और प्लस वन को अरेस्ट कर लिया है

गिरफ्तार हुआ अभिजुक्त नाम सुस्मिता भट्टाचार्यो संगीता भट्टाचार्य और सौरभ भट्टाचार्यो प्रोजी सरकार मृत्यु के न्याय विचार इलाका जुड़े चापाक हो धर्मनगर के जनता से एक अपील करनी है ये मूवमेंट चल रहा है हम सब इस मूवमेंट के साथ है हम भी चाहते हैं कि जस्टिस हो लेकिन दो चार मिसक्रिय आप में जुड़ के इस मूवमेंट को अपने यूज कर रहे हैं कृपया आप उनके उसमें न पढ़िए आप इसको इस मूवमेंट को प्योर रखिए कल भी एक इंसिडेंट हुआ जिसमें लोग धर्मनगर पीएस में घुसना चाहते थे ये एक पीसफुल मूवमेंट है जस्टिस के लिए मूवमेंट है इसको आप वायलेंट होके या इनजस्टिस के थ्रू जस्टिस नहीं मिलेगा ट्यूसडे को भी कामेश्वर ग्राम के लोग मेरे पास आए थे उन्होंने मैंने कहा था उन्हें कि हमें थोड़ा वक्त दीजिए ये हो जाएगा और आप मूवमेंट uh, कर रहे हैं ठीक है लेकिन आप वायलेंट हो जा रहे हैं आप थाने में अंदर पूरा घुसे जा रहे हैं जिसके कारण हम पुलिस जो हमारा काम है वो नहीं कर पा रहा है तो जो हमने आश्वासन दिया था जो हमने आपको समय मांगा था उसके अंदर ही हमने मेन एक्यूज और तीन लोगों को पकड़ लिया है तो यही हम अभी भी अपील करना चाहते जनता से कि आप इन मिसक्रिय जो दो चार लोग हैं जो आपने जाके इसको टर्न करने की कोशिश कर रहे हैं कृपया उनको सक्सेसफुल मत होने दीजिए आप पुलिस प्रशासन पे पूरा भरोसा रखिए हम पूरे के पूरे लॉ फॉलो करते हुए इसमें आगे की कार्रवाई करेंगे तो ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हमने मेन एक्यूज को पकड़ लिया है और आगे का इन्वेस्टिगेशन और उल्लेख करा देते डिलीवरी संक्रांत विवाद के प्रोशनजी सरकार অপমান ও মারধরের একটি ভিডিও ভাইরাল হয়ে যায় গোটা নেট দুনিয়ায় এরপরই রহস্যজনকভাবে উদ্ধার হয় একটি জঙ্গল থেকে তার ঝুলন্ত মৃতদেহ তার মৃত্যুকে কেন্দ্র করে ধর্মনগর ও আশপাশের এলাকায় ছড়িয়ে পড়ে তীব্র দ্রুত ও কঠোর আগরতলার রাজপথ নামেন সাধারণ মানুষ এদিকে সাধারণ মানুষের কাছে শান্তি বজায় রাখার আহ্বান জানানো হয়েছে পুলিশ প্রশাসনের পক্ষ থেকে ন্যায় বিচারের দাবিতে সংগঠিত হিংসাত্মক ঘটনা থেকে বিরত থাকার পাশাপাশি প্রশাসন ও আইনের উপর আস্থা রেখে সহযোগিতা করার আবেদন জানিয়েছেন পুলিশ আধিকারিকরা নাও